किसी घने वन के बीच एक शांत और सुंदर तालाब था। उसी तालाब के किनारे भारंड नाम का एक अत्यंत विचित्र पक्षी रहता था। उसका शरीर तो एक ही था, पेट भी एक ही, परंतु ईश्वर की लीला से उसके दो सिर थे। दोनों सिर अलग अलग सोचते थे, अलग अलग इच्छाएं रखते थे, परंतु जीवन एक ही था। एक दिन भारंड समुद्र के किनारे विचरण कर रहा था। लहरों की अटखेलियों के बीच उसे रेत पर पड़ा हुआ एक अद्भुत फल दिखाई दिया। फल स्वर्णिम आभा से चमक रहा था और उससे मधुर सुगंध आ रही थी। पहला मुख उसे उठाकर खाने लगा। जैसे ही उसने पहला कौर लिया, वो आनंद से भर उठा और बोला, ओ कितना मीठा, कितना रसपूर्ण फल है। मैंने जीवन में अनेक फल खाए हैं, पर ऐसा स्वाद कभी नहीं मिला। निश्चय ही ये किसी अमृत बेल का फल है। ये सुनकर दूसरा मुख व्याकुल हो उठा। उसने विनम्र स्वर में कहा, भाई यदि फल इतना ही स्वादिष्ट है तो मुझे भी थोड़ा सा चखने को दे दो। आखिर हम दोनों एक ही शरीर में रहते हैं। परंतु पहला मुख अहंकार में डूबा हुआ था। वो हंसते हुए बोला, तुझे क्या आवश्यकता है? हमारा पेट तो एक ही है। जब मैं खा चुका हूं तो तृप्ति तुझे भी मिल ही गई है। इतना कहकर उसने शेष फल अपनी प्रिया को दे दिया। प्रिया ने फल खाया और अत्यंत प्रसन्न हो गई। ये दृश्य देखकर दूसरा मुख भीतर ही भीतर टूट गया। उसका अपमान हो चुका था। उसके मन में ईर्ष्या, क्रोध और प्रतिशोध का बीज बोया जा चुका था। उस दिन से दूसरा मुख चुप चुप रहने लगा। वो सोचने लगा, जब सुख में मेरा कोई अधिकार नहीं तो इस जीवन का क्या मूल्य। कई दिनों तक वो बदले का उपाय सोचता रहा। अंततः एक दिन उसे एक भयावह योजना सूझी। वो कहीं से एक विषैला फल ले आया। उसने फल पहले मुख को दिखाते हुए कहा, देखो मुझे ये फल मिला है, अब मैं इसे खाने जा रहा हूं। पहला मुख भयभीत हो उठा और बोला, अरे मूर्ख, ये तो विषफल है, इसे मत खा। इसके खाने से हम दोनों मर जाएंगे। परंतु दूसरा मुख अब विवेक खो चुका था। वो बोला, जब जीवन में सम्मान और समानता नहीं तो मृत्यु ही भली। इतना कहकर उसने विषफल खा लिया। क्षण भर में विष पूरे शरीर में फैल गया। कुछ ही समय में दोनों सिरों वाला भारंड पक्षी मृत हो गया। ये कथा हमें गहरी सीख देती है। जहां जीवन साझा हो वहां स्वार्थ विनाश का कारण बनता है। जो एक को हानि पहुंचाता है वो अंततः स्वयं को भी नष्ट करता है। कुछ कार्य ऐसे होते हैं जो अकेले नहीं करने चाहिए। अकेले स्वादिष्ट भोजन नहीं खाना चाहिए। सोने वालों के बीच अकेले जागना उचित नहीं। कठिन मार्ग पर अकेले चलना संकट को आमंत्रण देना है। जटिल विषयों पर अकेले निर्णय नहीं लेना चाहिए। एकता में ही जीवन है और विभाजन में विनाश। अगर आपको ये कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें और कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं।